दोस्तों नमस्कार। आइए ब्लेंडर में आज हम बना के देखेंगे कप, जिसका डिजाइन बनाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इस क्यूब को हम डिलीट कर देते हैं। यहाँ से क्यूब सिलेक्ट किया, डिलीट किया, ठीक है। शिफ्ट ए से हमने जो है मैश पे गए और यहाँ से हमने एक सर्कल ले लिया दोस्तों, ठीक है। सर्कल लेने के बाद हम क्या करते हैं, एडिट मोड पे जाते हैं, इसको एक्सट्रूड करते हैं थोड़ा सा जेड एक्सिस पे, ठीक है। यहाँ इतना कर लेते हैं। उसके बाद फिर से इसको एक्सट्रूड कर देते हैं जेड पे, फिर से करते हैं यहाँ, और अब इसको स्केल कर देते हैं दोस्तों थोड़ा सा इस तरह से, ठीक है। उसके बाद दोस्तों फिर से इसको एक्सट्रूड करेंगे जेड एक्सिस पे, ठीक है। चलिए थोड़ा यहाँ रख लेते हैं, फिर से इसको और एक्सट्रूड कर लेते हैं जेड एक्सिस पे, जहाँ तक जितना भी आप इसको लेना चाहें, ठीक है। ये हमारा जो है एक मॉडल तैयार हो चुका कप का। अब हमने क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे एक दो मैं कंट्रोलर से लूप कट लगा लेता हूँ यहाँ, ताकि हम इसके जो कप के ऊपर के पॉइंट है, जो कप का हैंडल है, वो बना सकें, ठीक है। यहाँ पे रख देते हैं, एक यहाँ रख देते हैं, ठीक है। ये हो गया। अब दोस्तों सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो इसका है अंदर का पोर्शन, उसको हम बंद कर देते हैं। अल्टर के साथ सेलेक्ट करेंगे और F दबाएंगे तो ये फिल हो जाएगा, ठीक है। सेम इसी तरीके से हम इसको भी अल्टर के साथ और स्केल कर देते हैं थोड़ा सा, ताकि ये ऐसे लगे, और इसको फिल कर देते हैं, ठीक है। अब फिल नीचे वाले को आप फिल करें ना करें कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों हमने क्या करना है, एक से इसकी पोजीशन लेंगे हम, और यहाँ पे हमने जो है अब दोस्तों इसको एक्सट्रूड करना है हमें। ये डीसेलेक्ट करेंगे, फेस है, कंट्रोल टैब से हम इसका फेस सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से हमने इसका एक फेस लिया, इसको एक्सट्रूड कर लेते हैं यहाँ तक, थोड़ा सा और एक्सट्रूड कर लेते हैं, थोड़ा सा इसको नीचे कर देते हैं, थोड़ा सा एक्सट्रूड यहाँ तक। इस फेस को सेलेक्ट करते हैं, एक्सट्रूड करते हैं। चलिए यहाँ तक हो गया। अभी हम इस फेस को लेते हैं, फिर यहाँ से एक्सट्रूड कर देते हैं, एक्सट्रूड, और चलिए डीसेलेक्ट, फेस को लेते हैं हम, सॉरी एज को लेते हैं, और यहाँ से चलिए यहाँ तक लेते हैं। ओह ये तो गलत हो गया। चलिए स्टाइल हमारा जो है बन गया बिल्कुल कप का हैंडल। अब चाहे तो इसको फेस को भी जो है ऊपर कर सकते हैं, और चाहे तो और कर सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा, ठीक है। स्टाइल ऐसे दे सकते हैं आप इसको, थोड़ा सा अगर देना चाहें तो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों ये हमारा हैंडल बन गया जो कप का। अब देखिए कप तो लगभग तैयार है, लेकिन अभी इसमें कुछ काम बाकी है, तो वापस हम ऑब्जेक्ट मोड पे आते हैं, ठीक है। ऑब्जेक्ट मोड पे चलो वापस एक बार फिर, जो यहाँ से ये है, इनको हम क्या करते हैं यहाँ से जो एजेस को जो है फिल कर देते हैं, एक बार इनको क्लोज कर देते हैं हम, ठीक है। तो चलिए वापस आते हैं ऑब्जेक्ट मोड पे। यहाँ पे आके हमने क्या करना है दोस्तों, इसमें कुछ इसको थोड़ी सी अभी ये जो इसका मेटल है थोड़ा सा, जो या जो भी इसका स्ट्रक्चर है, वो भी काफ़ी सॉलिड नहीं है, नॉर्मल है। तो इसको सॉलिडिफाई कर देते हैं, पहले देख लेते हैं सॉलिडिफाई, यहाँ से इतना कर देते हैं, ठीक है। अगर और ज़्यादा चाहें तो आप जो और ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। और इसको अप्लाई कर दें,
उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है, इसके ऊपर एक और जो है सब डिवाइडेड सरफेस ये मॉडिफायर अप्लाई करना। जैसे इसको अप्लाई करेंगे आपकी देखिए शेप कप का जो है बन के जा चुका है, और अब व्यू में जैसे आप व्यू करेंगे, जितना भी आप व्यू करेंगे देखिए ये रहा दोस्तों। ठीक है, ये हमारा कप बन चुका है बिल्कुल। ठीक है, अब हमने इसको देखिए रेंडर करके देखते हैं कि ये कैसा बनता है। ठीक है, चलिए जी जो दबाते हैं बिल्कुल यहाँ से लेके आते हैं। आप इसको को कलर देना चाहें तो कलर दे सकते हैं। आप यहाँ पे जाएं, न्यू पे जाएं, यहाँ से डिफ्यूज में जाके आप कोई भी कलर जैसा भी आप इसको देना चाहें। ठीक है, चलिए मैं ये कलर देता हूँ। अब हम इसको रेंडर करते हैं F12 से, देखते हैं। देखिए दोस्तों बिल्कुल एकदम मस्त कलर का जो है हमारा कप बन गया है। आप इसको सेव कर सकते हैं। आप अभी लाइटिंग कम है तो चलिए मैं आपको लाइटिंग ऐड करके दिखाता हूँ इसके अंदर। इस साइड जो है लाइटिंग नहीं थी तो क्या करते हैं, यहाँ पे हम एक जो है लैंप और सनलाइट ऐड कर देते हैं यहाँ पे। ठीक है, चलिए अब देखते हैं इसका जो रेंडरिंग कैसा आता है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसको सेव कर लेते हैं, इमेज को सेव और सेव एज इमेज। यहाँ पे इसका कंप्रेशन 100% रख देते हैं और 1 कर देते हैं और उसको सेव कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।